रालेगांव पंचायत समिति परिसर में तहसील स्तरीय पशु पक्षी प्रदर्शनी एवं पशु मेला का आयोजन किया गया, जिसमें 250 से अधिक पशु पक्षियों ने भाग लिया। इस प्रदर्शनी का उद्घाटन आदिवासी विकास मंत्री डॉक्टर अशोक उइके ने किया। आदिवासी विकास मंत्री डॉक्टर अशोक उइके ने किसानों से पशुपालन को अपनी खेती में शामिल करने की अपील की। इस अवसर पर जिला पशुपालन उपायुक्त डॉक्टर विजय राहटे, पशुपालन अधिकारी डॉक्टर क्रांति काटोले, तहसीलदार अमित भोईते सहित कई अधिकारी उपस्थित थे। पशु पक्षी प्रदर्शनी में विभिन्न श्रेणियों में 80 पुरस्कार वितरित किए गए, जिनका कुल मूल्य 2,18,200 रूपए था। प्रदर्शनी में संकर वासरे, देसी गाय, बैल जोड़ी, भैंस वर्ग, शेली, मुर्गी पालन सहित 8 समूहों में पुरस्कार वितरित किए गए। इसके साथ ही किसानों को मोटर पंप, पाइप और ट्रैक्टर भी वितरित किए गए। प्रदर्शनी के सफल आयोजन में पशुपालन विभाग के कर्मचारियों की महत्वपूर्ण भूमिका रही।